से रेखा कुमारी। आज हम बनाने जा रहे हैं रामबटी, जिसमें लगता है ये गोल काली मिर्च है और ये राम तुलसी है। ये तुलसी है, राम तुलसी, श्याम तुलसी, जो आपके पास अवेलेबल हो। दोनों को बराबर मात्रा में वेट तौल कर ले लेना है और उसके बाद इसको 5 घंटे तक सिलौटी पाटी पे इसको पीसना है। मैंने इसमें गुलकी और तुलसी का पत्ता बराबर मात्रा में लिया था ये श्री राम बटी बनाने के लिए, और हमने इसे 5 घंटा लगातार पीसा। पीसने के बाद देखिए ये पाउडर के फॉर्म में हो गया है। अब इसे हम थोड़ा सा गंगा जल या पानी मिलाकर इसे गोली के का रूप दे देंगे, और उसके बाद इसे हर दिन सेवन करने से ये हर समस्या का समाधान इस रामबटी में है। इसका बहुत चमत्कारी ये औषधि है, और इसे कैसा भी पुराना बुखार हो, सर्दी हो, खांसी हो, उल्टी, दस्त, हर समस्या का समाधान इस रामबटी से मिला है, और ये बहुत लाभकारी एंड गुणकारी है। इसको सेवन करने से शरीर के बहुत सारी बीमारियां दूर होती है। धन्यवाद। देखिए ये हमारा श्री रामबटी गोली तैयार हो गया। अब इसे हम यूज करके बताएंगे।